चिड़िया की आवाज आ रही हो ना, सुकून लगता है यहाँ नंबर। और ये सब आम का पेड़, यहाँ से ज्यादा वहाँ वाले पेड़ पे लगा, इसीलिए सब जो भी ज्यादातर लोग उधर ही तोड़ते हैं आम। इधर वाले पेड़ पे अभी इतना नहीं लगा है। बहुत अच्छा लगता है। उधर वो कोई अंकल खड़े हैं, भैया, बहुत अच्छा। सब आम तोड़ने में लगी हैं।